तोता मजे से ट्रेन में जाता है और सीट पर बैठता है। तभी अचानक से एक आदमी आता है और एक बैग ट्रेन में फेंककर ट्रेन से कूद जा। मैं तुझे श्राप देता हूँ कि तेरा परिवार कभी खुश नहीं रहेगा, क्योंकि तूने जाने अनजाने में बहुत सी चींटियों को मार डाला है। अगर तू श्राप से बचना चाहता है तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब। कूद जाता है, बैग से टिक टिक की आवाजें आने लगती है। सभी डर जाते हैं, बच्चे रोने लगते हैं। तभी तोता हिम्मत करके बैग के पास आता है। बैग में टाइम बम होता है। तोता तुरंत बैग को उठाता है, ट्रेन से बैग को बाहर फेंक देता है और एक जोरदार धमाका होता है, लेकिन सबकी जान बच जाती है और तोता घायल हो जाता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।